कि अभिनंदन नववर्ष तुम्हें है नव प्रभात की वेला में, अभिनंदन नववर्ष तुम्हें है नव प्रभात की वेला में, रोली और गुलालों से स्वागत है मंगल वेला में, पंछी कूजन करते हैं नवकलरव का आनंद लिए, मन करता है गीत सुना दूं कामिनियों के छंद लिए, मैं भी लिखना चाहूंगा उन हिरणी जैसी चालों पर, कोयल जैसी बोली पर और नर्तनियों की तालों पर, मैं भी लिखना चाहूंगा उन हिरणी जैसी चालों पर, कोयल जैसी बोली पर और नर्तनियों की तालों पर, कारे कजरारे नैनों पर, काले काले कुंतल पर, नायक और नायिकाओं के उपटन अगरू चंदन पर, किंतु किया यदि ऐसा मैंने तो मैंने है पाप किया, भारत माता की दुखती छाती से है अभिशाप लिया, मुझको लिखना होगा केवल राष्ट्रभक्ति के नारों पर, जाफर और जयचंद सरीखे गद्दारों मक्कारों पर, जाफर और जयचंद सरीखे गद्दारों मक्कारों पर। कैसे मैं खामोश रहूं, कैसे मैं खामोश रहूं बेटी पर अत्याचारों से, कैसे मैं खामोश रहूं बेटी पर अत्याचारों से, जेएनयू में लगने वाले गद्दारी के नारों से, कैसे मेरी कलम रुकेगी। तुम लोग ज्यादा ताली बजाते हो, मैं भूल जाता हूं आगे क्या बोल रहा हूं। कैसे मैं आंखें फेरूं सेना पर पत्थरबाजी से, कैसे नजरें फेरूं मैं अपनों की धोखेबाजी से, कैसे मेरी कलम रुके बेटी पर अत्याचारों से, जेएनयू में लगने वाले गद्दारी के नारों से, कैसे मैं खामोश रहूं भ्रष्टाचारी नेताओं पर, दुश्मन को पोषित करते भारत के उन नाकाओं पर, और केवल अपने हित का चिंतन हमको मार जाएगा, केवल अपने हित का चिंतन हमको मार जाएगा, हम तो जीत जाएंगे पर देश हार जाएगा, हम तो जीत जाएंगे पर देश हार जाएगा, हम तो जीत जाएंगे पर देश हार जाएगा। और अगली बात, ये देश क्या है? ये देश नहीं भूखंड मात्र चिर संस्कृतियों की थाती है, ये देश नहीं भूखंड मात्र चिर संस्कृतियों की थाती है, पश्चिम की धरती इसकी गौरव गाथाएं गाती है। ये देश नहीं भूखंड मात्र चिर संस्कृतियों की थाती है, पश्चिम की धरती इसकी गौरव गाथाएं गाती है। ये देश जहां लक्ष्मीबाई का तेवर भी मर्दानी था, ये देश जहां लक्ष्मीबाई का तेवर भी मर्दानी था, एक मेवाड़ी राणा का घोड़ा तक स्वाभिमानी था, एक मेवाड़ी राणा का घोड़ा तक स्वाभिमानी था। ये देश जहां पद्मिनिया जौहर की ज्वालाएं चूम गई, राष्ट्र यज्ञ में हंसते हंसते प्राणों तक को होम गई, हाड़ी रानी निज शीश काट से लानी में दे जाती है, और चंदन की बलिदानी देकर पन्नाएं लाज बचाती है, चंदन की बलिदानी देकर पन्नाएं राज बचाती है। तो ये देश नहीं भूखंड मात्र चिर संस्कृतियों की थाती है, पश्चिम की धरती इसकी गौरव गाथाएं गाती है। ये देश जहां लक्ष्मीबाई का तेवर भी मर्दानी था, एक मेवाड़ी राणा का घोड़ा तक स्वाभिमानी था। ये देश जहां पद्मिनिया जौहर की ज्वालाएं चूम गई, हंसते हंसते राष्ट्र यज्ञ में प्राणों तक को होम गई। ये देश जहां पर पद्मिनिया जौहर की ज्वाला चूम गई, हंसते हंसते राष्ट्र यज्ञ में प्राणों तक को होम गई। और ये देश जहां पर हाड़ी रानी ने शीश काट दे जाती है, ये देश जहां हाड़ी रानी ने शीश काट दे जाती है, और चंदन की बलिदानी देकर पन्नाएं लाज बचाती है, चंदन की बलिदानी देकर पन्नाएं लाज बचाती है। तो इस धरती ने आगे बढ़ शरणागत को स्वीकार किया, इस धरती ने आगे बढ़ शरणागत को स्वीकार किया, रंग जाति का भेद भुला सबको इस पर अधिकार दिया। इस धरती ने आगे बढ़ शरणागत को स्वीकार किया, रंग जाति का भेद भुला सबको इस पर अधिकार दिया। भारत के वैभव को कोई कैसे पार पाएगा, हम तो जीत जाएंगे पर देश हार जाएगा, हम तो जीत जाएंगे पर देश हार जाएगा। और अगली पंक्तियां आप तक पहुंचे तो मुझे लग रहा है मैं कृतज्ञता अनुभव करूंगा। अगली पंक्तियां ध्यान से सुनिएगा जिसके लिए मैंने कविता लिखी। विद्या के मंदिर में राजनीति का कीचड़ जमा किया,
विद्या के मंदिर में राजनीति का कीचड़ जमा किया, मातृभूमि से गद्दारी कर आखिर उससे दगा किया। विद्या के मंदिर में राजनीति का कीचड़ जमा किया, आखिर उससे गद्दारी कर आखिर उससे दगा किया। दूजे घर में आग लगाकर खुद की रोटी सेक रहे, दूजे घर में आग लगाकर खुद की रोटी सेक रहे। तालियां अब उठे आपकी, तालियां अब उठे आपकी। विद्या का मंदिर आप समझ रहे होंगे। विद्या के मंदिर में राजनीति का कीचड़ जमा किया, विद्या के मंदिर में आखिर राजनीति का कीचड़ जमा किया। और दूजे घर में आग लगाकर खुद की रोटी सेक रहे, दूजे घर में आग लगाकर खुद की रोटी सेक रहे। अपनी बात मनाने को सड़कों पर पत्थर फेंक रहे, अपनी बात मनाने को सड़कों पर पत्थर फेंक रहे। गांधी ने अपने प्राणों से सींचा है इस धरती को, भगत सिंह का कर्ज चुकाना बाकी है इस धरती को। ये कलाम की धरती है तो इसको वो ऊंचाई दो, स्वप्न संजोया था विवेक ने तो उसको तरुणाई दो। मंदिर मस्जिद के झगड़े और हिंदू मुस्लिम खूब हुए, मंदिर मस्जिद के झगड़े और हिंदू मुस्लिम खूब हुए। रार पटकती राजनीति के उन्मादों से ऊब गए, रार पटकती राजनीति के उन्मादों से ऊब गए। और आखिरी पंक्ति आप समझ पाए तो, कि अपने अपने झंडों के रंगों को जो चमकाओगे, अपने अपने झंडों के रंगों को जो चमकाओगे, तो कहो तिरंगे की गरिमा को कैसे यहां बचाओगे। अपने अपने झंडों के रंगों को जो चमकाओगे, कहो तिरंगे की गरिमा को कैसे यहां बचाओगे। और आखिरी पंक्ति, मंगल पर पहुंचे पर घर का दंगल मार जाएगा, मंगल पर पहुंचे पर घर का दंगल मार जाएगा। हम तो जीत जाएंगे पर, हम तो जीत जाएंगे पर। तो ये कविता 3 तारीख को पढ़ लूं मैं। एक बार भारत माता की जय का नारे पर लगा दीजिए। भारत माता की, हिंदुस्तान वंदे। कैलाश जी का एक कार्यक्रम हुआ था केंद्रीय मंत्री का, पीराराम जी के लिए, शहीद पीराराम जी के लिए। वहां पर मैंने एक कवित्त छंद में दो पंक्तियां, यदि आप कहो तो मैं सुनाऊं। 2 पंक्ति। हेमंत जी की इजाजत लेना बहुत जरूरी है, मैं तो रोटी भी खाता हूं तो इनसे पूछ कर खाता हूं। एक पत्नी अपने पति को जब सीमा के ऊपर भेजती होगी ना साहब, तो हमारे बाड़मेर में कितने ही लोग शहीद हुए। एक पत्नी अपने पति से क्या कहती होगी। कवित्त छंद के अंदर लिखा है, आप सभी लोग जानते हैं कवित्त छंद को, मेरी ज़्यादातर रचना है उसमें, वो मैं पढ़ता हूँ। आप लोग मुझे बताइएगा कि वो कहाँ तक मैं ढंग से लिख पाया हूँ। कि प्रिय मेरे रूप और यौवन में भर माँ के मोहवश, कहीं तुम ईमान भूलना नहीं। प्रिय मेरे रूप और यौवन में मोह कर भ्रमवश, कहीं तुम ईमान भूलना नहीं। भूल जाना घर द्वार गली के वो यार चार पर, कहीं देश वाली आन भूलना नहीं। भूल जाना घर द्वार गली के वो यार चार पर, कहीं देश वाली आन भूलना नहीं। और थी विदाई की वो घड़ी, हाथ मेरा हाथ लेके दे गए थे मुझको, जुबान भूलना नहीं। थी विदाई की वो घड़ी, हाथ मेरा हाथ लेके दे गए थे मुझको, जुबान भूलना नहीं। और अगली पंक्तियां साहब, कि भले मेरी मेहंदी का रंग फीका पड़ जाए, मेरी मेहंदी का रंग भले फीका पड़ जाए, तिरंगे के रंग का सम्मान भूलना नहीं। मेरी मेहंदी का रंग भले फीका पड़ जाए, तिरंगे के रंग का सम्मान भूलना नहीं। एक बेटे को वो जो पिता है जो सीमा पर गया होगा, वो क्या कहता है। बेटा याद कर रहा है कि पापा ने कहा था बेटा वादा है ये तुमसे कि दुश्मनों के सीने का निशाना चूकेगा नहीं। पापा ने कहा था बेटा वादा है ये तुमसे कि दुश्मनों के सीने का निशाना चूकेगा नहीं। सांस भले रुक जाए देश की सुरक्षा को, किंतु तिरंगे का फहराना रुकेगा नहीं।
पापा ने कहा था बेटा वादा है ये तुमसे कि दुश्मनों के सीने का निशाना चूकेगा नहीं। सांस भले रुक जाए देश की सुरक्षा को, किंतु तिरंगे का फहराना रुकेगा नहीं। और जब किसी जुबान से मेरा नाम जो लिया गया तो दावा है कि आंख वाला पानी रुकेगा नहीं। कि जब किसी जुबान से मेरा नाम जो लिया गया तो दावा है कि आंख वाला पानी रुकेगा नहीं। और दुश्मनों के आगे चाहे आसमां भी झुक जाए, शिवाओ प्रताप वाला राष्ट्र झुकेगा नहीं। दुश्मनों के आगे चाहे आसमां भी झुक जाए, शिवाओ प्रताप वाला राष्ट्र झुकेगा नहीं। आपने बहुत तन्मयता के साथ सुना। मैं केवल यहाँ पर इसी उद्देश्य से आया था कि आप लोग आनंद में रहें, प्रसन्नता में रहें, जीवन के को एक उत्सव बनाकर जिए। सफलता आपके अपने आप कदम चूमेगी। मजे करो, मौज करो, सफलता झक मार कर आएगी आपके पास। रोवणियां रोने से, रागणियां गाने से और मोटिवेशन स्पीचें सुनकर किसी का सिलेक्शन हुआ हो तो एक आध आदमी को मेरे सामने लाओ। मारवाड़ी में एक कहावत है कि कियों थी फर्क को नहीं पड़े, बचीड़ खावाती फर्क पड़े। तो जानी साहब और सुरेंद्र जी ने अपने अनुभव बताया कि बचीड़ खाते रहो, कहीं ना कहीं ढंग की जगह पहुंच ही जाओगे। खुश रहो, प्रसन्न रहो, प्रपन्न रहो। जिंदाबाद। जय हिंद, जय भारत।